वेलकम टू ओराग्यम। हम सभी बादाम और काली मिर्च का तो सेवन करते ही आए हैं, परंतु अलग अलग। दोनों का ही सेवन स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ही लाभदायक है। पर क्या कभी दोनों का आपने एक साथ में सेवन किया है? जब भी बादाम और काले मिर्च का एक साथ सेवन करते हैं तो इसके बहुत ही अद्भुत फायदे मिलते हैं। बादाम में स्वास्थ्य के लिए जरूरी विटामिन मिनरल मौजूद होते हैं। ये डाइटरी फाइबर, मैग्नीशियम, विटामिन ई, प्रोटीन, मैग्नीज, कॉपर, फास्फोरस जैसे तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। साथ ही इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण मौजूद होते हैं। वहीं दूसरी ओर काली मिर्च की अगर हम बात करते हैं तो पोषक तत्वों के साथ कई औषधीय गुणों से भी ये भरपूर होती है। इसमें विटामिन ए और विटामिन सी, फ्लेवोनॉइड्स, कैरोटीन के साथ कई अन्य एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं। इसी तरह बादाम और काली मिर्च का साथ करने से न केवल शरीर को पोषण मिलता है बल्कि गंभीर रोग भी दूर होते हैं। बादाम और काली मिर्च का साथ से सेवन करने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करते हैं, जिससे आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, मौसमी एलर्जी या वायरल इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से सुरक्षित रखा जा सकता है। बादाम में डाइटरी फाइबर्स होते हैं जो कि पेट को स्वस्थ और बेहतर पाचन के लिए मदद करते हैं। साथ ही काली मिर्च में पिपेरिन नाम का यौगिक होता है जो कि प्रोटीन को तोड़ने और उसे आसानी से पचाने में मदद करते हैं। ये कॉम्बिनेशन पाचन तंत्र को बेहतर बनाने के साथ ही आंतों को भी स्वस्थ बनाने रखने में मदद करता है। बादाम को ब्रेन फूड कहा जाता है क्योंकि ये दिमाग को तेज और याददाश्त बढ़ाने में मदद करता है। वहीं काली मिर्च में मौजूद पिपेरिन चिंता और तनाव जैसी समस्याओं को कम करने में मदद करता है। ये कॉम्बिनेशन डिप्रेशन से लड़ने में कारगर है। ये ब्रेन फंक्शंस को बेहतर और दिमाग को एक्टिवेट करने में मदद करता है। बादाम और काली मिर्च का कॉम्बिनेशन हाई बीपी को कंट्रोल करने में मदद करता है। ये शरीर से खराब कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालकर अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ावा देने में सहायक है, जिससे कि हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी समस्याओं के खतरे को कम करने के लिए या दिल को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही लाभकारी है। बादाम और काली मिर्च के कॉम्बिनेशन के भोजन से बेहतर पाचन और मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ाने में मदद मिलती है। इसको खाने के बाद आप महसूस करेंगे कि आपका पेट लंबे समय तक भरा हुआ है, जिससे आप कम कैलोरी का सेवन करते हैं और आपको अनहेल्दी फूड्स की क्रेविंग भी नहीं होती है। शरीर के टॉक्सिक मटेरियल बाहर आ जाते हैं, इसलिए ये वजन घटाने के लिए और शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। सर्दी खांसी की समस्या में बादाम और काली मिर्च का सेवन बहुत लाभदायक होता है। ये बलगम के अधिक उत्पादन को कंट्रोल करके उसे शरीर से बाहर निकालने में हमारी मदद करता है। बादाम में कैल्शियम और फास्फोरस प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिससे हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मजबूत फायदा मिलता है। इसमें आप शहद मिलाकर अगर इसका सेवन करते हैं तो आपकी हड्डियों को और अधिक मजबूती प्रदान मिलती है। बादाम में विटामिन ई होता है और काले मिर्च में विटामिन सी। दोनों में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण और एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जिससे त्वचा कई स्थिति जैसे सूजन, मुहासे, दाग धब्बे, डेड स्किन आदि से लड़ने में हेल्प होती है। ये शरीर के लिए एक प्राकृतिक डिटॉक्सिफायर है। यह आपको साफ और निखरी त्वचा पाने के लिए मदद कर सकता है। और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने प्रियजनों को वीडियो शेयर करना ना भूलिए। नमस्कार।